मैं पूर्व पनवाड़ी से रहने वाली हूँ। मेरा नाम सरोज राजपूत है और मैं बेलताल जिला महोबा से मतलब कि मैंने ये दवा मंगाई थी जो मेरी चाची जी को इस दवा से बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया है, जिसके माध्यम से ये बहुत जल्द इससे ठीक हो चुकी हैं। आपको कहाँ की जगह है? क्या नाम है आपका? नाम हमारा बेनी है। कहाँ से हैं आप? प्रवासी हैं महोबा से। क्या क्या समस्या थी आपको? आपको एक खांसी की समस्या थी, जुकाम दादा कहने लगा कि बड़ी सर्दी होती है, तो बचपन से भाई है और दवा कराई तो सही है तन दिन और फिर बना है, फिर हुआ है और ऐसे घना घना होता है और फिर ऐसे यही मरज, हमको कुछ नहीं होता है, यही मरज से यही से हम पर नहीं पाए। क्या दवा लिया फिर आपने? आपने जी दवा ली थी, इसमें ना आराम है। हमने इनको वो कप डॉग और इम्यूनो डॉग और तुलसी दिलवाई, इसकी वजह से इनका रिजल्ट बहुत ही सही आया। कितने दिन में आया रिजल्ट इनका? कितने दिन में ठीक? कितने दिन में ठीक हुई आप? 15 दिन तो पी है आराम। तो आराम लग गया बिल्कुल आराम से? लग गया। जब से खांसी नहीं आ रही आपको? आप तना मना थोड़ी वैसी अभी आते ही है। हाँ, अकेले अपना पारिश पूरा है अभी। पूरा परहेज है और पूरा ठीक से आराम है बिल्कुल? कुछ नहीं खा रहा। ठीक, 15 दिन में आराम लग गया आपको? लग गया। हम खांसी के लिए को जो लगता है, हम कभी कभी की ये खांसी हम कभी चले जाएंगे, इतना जी घबरा लगता है। लेकिन अब तो बहुत ही ठीक है। इस दवा का बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया है। तो क्या कहना चाहते हैं इस कंपनी के बारे में, संस्था के बारे में? इस संस्था को जिसने भी चलाया है बहुत ही अच्छी संस्था है। मेरे को ये संस्था बहुत ही सही लगी और हमें अरुण सर के माध्यम से ये संस्था के बारे में पता चला, इसी की वजह से हमने इनको दवा दिलवाई उन्हीं के द्वारा। धन्यवाद, थैंक यू।